अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज के एक नई व्लॉग में आप सबका वेलकम। आज हमारे पास आबिद रज़ाक साहब की ट्राली मौजूद है फॉर सेल। ये ट्राली जो है हमारे हाशिम भाई की है। तो आप तमाम भाई वीडियो को मुकम्मल देखा करें, क्योंकि बहुत सारे भाइयों ने ये गिला किया है कि आप कॉन्टैक्ट नंबर और लोकेशन नहीं शेयर करते हैं। हर वीडियो में कॉन्टैक्ट नंबर और लोकेशन मौजूद होती है। अगर आप मेरे चैनल शावेज मोटर्स अखोड़ी पर नए हैं तो बराए मेहरबानी चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें और वीडियो को लाइक, कमेंट्स और शेयर जरूर किया करें। और वीडियो को बराए मेहरबानी मुकम्मल देखा करें ताकि आपको सारी मालूमात मिल सके, क्योंकि मैं ट्रैक्टर की जो सारी मालूमात होती है वो भी और मालिक का कॉन्टैक्ट नंबर भी वीडियो में दे देता हूँ। कुछ भाई वीडियो मुकम्मल नहीं देखते हैं और बाद में गिले शिकवे करते हैं कि तो चलिए चलते हैं अपनी व्लॉग की तरफ। जी आप ये ट्राली देख सकते हैं, आबिद रज़ाक की है, 2020 मॉडल है, बिल्कुल अनटच ट्राली है। ये ट्राली हमारे हाशिम भाई हैं, उनकी आगे वीडियो में चल के मैं आपको उनका नंबर भी दे दूंगा। और ये अर्जेंट फॉर सेल है, बहुत जल्द मालिक को जो है हाशिम भाई उन्हें पैसों की जरूरत है। आप ट्राली सारी देख सकते हैं, आबिद रज़ाक की बनी हुई है, 2020 मॉडल है। टायर आप देख सकते हैं कि बिल्कुल नए सीट के अनटच टायर हैं, कोई काट नहीं है, हर चीज की ट्राली की गारंटी है। ये आप ट्राली का सारा व्यू चेक कर सकते हैं। दूसरी साइड से मैं आपको ट्राली दिखा देता हूँ। ये आप देख सकते हैं ट्राली अभी ये गंदी हुई है, वाश वगैरह नहीं की है। अभी उन्होंने मुझे बताया है कि ये ट्राली फॉर सेल है, तो मैंने कहा चलें इसका यूट्यूब पर ऐड लगाते हैं। अगर किसी भाई को समझ आती है तो मैं आपको हाशिम भाई का नंबर दे देता हूँ, आप उनसे कांटेक्ट कर लें। अर्जेंट फॉर सेल है, उन्हें पैसों की ज़रूरत है तो उस वजह से वो सेल करते हैं। ये दूसरी साइड से मैं आपको ट्राली चेक करा देता हूँ। ये आप देख सकते हैं, ये दूसरी साइड से आप टायर चेक कर सकते हैं, बिल्कुल अनटच और बेदाग टायर है। नीचे से आप फ्रेम वगैरह देख सकते हैं, कोई भी चीज जो है ट्राली की वो टूटी हुई नहीं है, कोई भी रिपेयर नहीं है। नीचे से भी आप सारा व्यू चेक कर सकते हैं ट्राली का। ये कमानी वगैरह देख सकते हैं, बिल्कुल अनटच और ब्रांड न्यू ट्राली है। ये दूसरी साइड है ट्राली की फ्रंट से। जैसे कि पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि ये सीढ़ी वगैरह जो है ये एक्स्ट्रा पैसों की लगती है। ये आबिद रज़ाक साहब जो है वो एक्स्ट्रा चार्ज करते हैं सीढ़ी का, तो ये खुद इन्होंने बनवाई थी ट्राली ऑर्डर पर। ये सीढ़ी वगैरह भी लगी हुई है, बैक पर सामान वगैरह भी लगा हुआ है, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। आप ट्राली का बाकी सारा व्यू देख सकते हैं। ये आप देख सकते हैं, यहाँ से अभी तक बहुत कम ट्राली इस्तेमाल हुई है, क्योंकि यहाँ से बहुत जल्दी जो पेंट है वो खराब हो जाता है जब ट्रैक्टर वगैरह मोड़ वगैरह काटता है। तो अभी तक इस ट्राली का आप देख सकते हैं, यहाँ से भी पेंट खराब नहीं है। इस ट्राली के साथ ये 94 मॉडल ट्रैक्टर है, ये भी फॉर सेल है, ये भी देना है। ये भी आप ट्रैक्टर भी देख सकते हैं। ये पीछे भी इसका सामान बैक पर भी लगा हुआ है। ये एक्स्ट्रा पैसों का लगता है, वो आबिद रज़ाक साहब जो है वो एक्स्ट्रा चार्ज करते हैं सामान का। जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये ट्राली जो है वो ऑर्डर पर बनी हुई है, आप देख सकते हैं। तो मैं आपको हाशिम भाई का नंबर भी शेयर कर देता हूँ, कॉन्टैक्ट नंबर भी आपको स्क्रीन पर अभी उनका नंबर शो हो रहा होगा। आप हर किस्म की ट्राली ट्रैक्टर के लिए हाशिम भाई से कांटेक्ट कर सकते हैं। ट्राली को आप देख सकते हैं, व्हील कप वगैरह भी लगे हुए हैं, जैसे जिस तरह के डैम्पर को लगे होते हैं ये भी बाद में लगे हुए हैं, लेकिन ये हाशिम भाई ने खुद शौक से लगाए हुए हैं। तो आप हाशिम भाई का नंबर नोट कर लें। हर किस्म की ट्रैक्टर की ट्राली की सेल परचेज के लिए, किसी किस्म का कोई भी ज़रूरी हालात हो उसकी सेल परचेज के लिए आप इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। स्क्रीन पर आपको हाशिम भाई का नंबर शो हो रहा होगा। ये 94 मॉडल ट्रैक्टर है, ये भी आप चेक कर सकते हैं। मियाँ वाली का नंबर है इस ट्रैक्टर का। ये आप देख सकते हैं ट्रैक्टर का सारा व्यू, ट्राली का भी आप चेक कर सकते हैं। आप फ्रंट से व्यू चेक कर सकते हैं। बहुत सारे भाई कहते हैं कि आप लोकेशन नहीं बताते हैं, तो हमारी जो लोकेशन है वो अटक फतेहजंग रोड पर गांव है, अखोड़ी गांव, वहां की लोकेशन है। तो ये आप ट्रैक्टर ऊपर से भी देख सकते हैं। ये स्टिकर वगैरह आप चेक कर सकते हैं ट्रैक्टर के, माशाल्लाह बहुत प्यारी कंडीशन में है।
हमेशा जो है वो आपको चीज जो मिलेगी वो एक नंबर मिलेगी। किसी चीज के भी कोई ओपन रिपेयर रीपेंट नहीं होगी, वो हर चीज की गारंटी होगी। जो चीज आपको जैसी बताएंगे इंशाल्लाह वो वैसी ही होगी। आप देख सकते हैं ये पिछले रिम आप चेक कर सकते हैं ट्रैक्टर के, ये फ्रंट रिम माशाल्लाह ट्रैक्टर जो है वो बहुत प्यारी कंडीशन में है। अभी गंदा है काम पर है, लेकिन दोनों चीजें जो है वो बहुत प्यारी कंडीशन में आप देख सकते हैं। तो आज के इस व्लॉग को यहीं पर एंड करते हैं। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अगर आपने मेरे चैनल शावेज मोटर्स अखोड़ी को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट्स और शेयर जरूर किया करें। और आज मैं आपको साथ ये बताता चलूं कि मेरे चैनल का जो नाम है वो शावेज मोटर्स अखोड़ी क्यों है। क्योंकि ये एक हमारे भाई थे, आप उनका नाम ट्राली पर देख सकते हैं। ये बहुत ही कम उम्र में फौत हो गए हैं, तो उस वजह से जो है हमारा ये चैनल का नेम भी और शोरूम का नेम भी जो है वो एम शावेज मोटर्स अखोड़ी है। तो आज के इस व्लॉग को यहीं पर एंड करते हैं। मिलते हैं आप तमाम भाइयों से एक अगले व्लॉग में। आज के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।